अरे बाबा, इतना बड़ा लकड़ी कैसे काटूं? अभी तो जान में ताकत भी नहीं रहा है। पेट के लिए मजबूरन करना पड़ रहा है। चलो काटता हूँ। कट जा यार। क्या गर्मी है। अरे कितना तेज हवा है। घर के अंदर जाना पड़ेगा। शायद इधर कुछ नहीं आएगा। अरे भाई, मेरा छत उड़ जाएगा। अरे छत तो टूट गया। भागो भागो। मेरा घर, मेरा घर, मेरे नाम का बस यही मिट्टी का घर था। वो भी हवा ने टुटा दिया। मैं कहाँ रहूंगा? मेरा घर टूट गया है। कोई तो मदद करो, मेरा घर टूट अरे गया। हमारे बापू क्यों रो रहे हैं? अरे हो बापू, क्या हो गया? क्या बताएं हल्क बेटा, मेरा तो घर ही टूटा दिया हवा ने। अब मैं कहाँ रहूंगा? बेटा कुछ मदद कर दो। ओ ऐसी बात है। अरे बापू टेंशन मत लो, मैं अब भी जाके घर बनाने की सामान लेके आता हूँ। चलता हूँ अभी के लिए। अच्छा ठीक है बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे से जाना। ओ सुनो ठेकेदार भाई, हमारा दोस्त का घर गिर गया है यार। जल्दी से जल्दी सामान पहुंचाना होगा। अच्छा ऐसी बात है। ठीक है दोस्त, मैं कुछ करता हूँ। ए ड्राइवर भाई, ट्रक चालू करो और सामान पहुंचाओ। अच्छा ठीक है ठीक है।
ओ ड्राइवर बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया यार। अच्छा कोई नहीं, चलता हूँ मैं, अच्छे से बनाइएगा, ठीक है।
भी डाल रहे हो। ये आ गया 3। हाँ हाँ ले जाओ ले जाओ। मेरा घर में तो बालकनी भी है। वाह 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 वाह, कितना अच्छा बना दिया सानो क्रिएटर। ऊपर जाऊंगा। दरवाजा, अरे वाह कितना बड़ा कमरा है। आराम से बैठूंगा अब तो।
आहा, कितना सुकून है अंदर। आज के लिए बस इतना ही। मेरे घर बनाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सानो क्रिएटर को सब्सक्राइब जरूर करना। बाय बाय दोस्तों।